हेलो दोस्तों, देव भाई ने कुछ मछली मारे हैं। चलो हम देखते हैं। देव भाई, क्या मछली मारे हो यार? अजीब तरीके से कुछ मारे थे लगा। अच्छा, ये वाला मारे हो क्या? हेलीकॉप्टर मारे हो? ओके, ये वाली है। ओह, एक खतरनाक। दोस्तों, देव भाई ने हेलीकॉप्टर मछली मारे हुए हैं। हम देख सकते हैं। ये हमारे देव भाई साहब हैं। काफ़ी बड़ा साइज का ये हेलीकॉप्टर बोलते हैं इसको। इसकी स्किन पे ये कांटे होते हैं। जैसे आप देख सकते हो, ये जो बारीक से देख रहे हैं ना, ये इसकी कांटे हैं। जैसे ये देख सकते हो, ये सब इसकी कांटे हैं। इसका पूरा बॉडी जो है हार्ड रहता है और एकदम लकड़ी की तरह रहता है। ये दोस्तों, हम इसको छोड़ रहे हैं।